क्या होगा, जो आपका बेड है अगर वो लॉक करेगा तो उसको यहाँ से मूवमेंट नहीं होगा, जो मूवमेंट होगा ऊपर से होगा। अगर उसका पैर आगे रहेगा ऐसे, तो जब आप मूवमेंट करेंगे तो इसका ये पैर भी मूवमेंट करेगा। यस सर। तो इसको लॉक कर दो यार, पेशेंट के नजदीक आ जाओ, हाथ लॉक करो, घुमा लो बॉडी जितना घुमा सकते हो। घुमाने के बाद जो ये हिस्सा होता है, ये हिस्सा अपने सीने पे टच कर दो। फिर ये हाथ को शोल्डर पे रखना है और ये हाथ रिप के पास, लोअर रिप, मिडल रिप, कोई भी रिप पे आप रख सकते हैं, रिप के पास रखना है और इसको सिर्फ रोटेट करना है, वाह, हल्का सा, ठीक है। ये पकड़ा हमने रिप को, ये पकड़ के सिर्फ हल्का सा धक्का देना होगा, ये वाह, खींचना है, ठीक है। ये शोल्डर जो रहेगा ये आगे की तरफ जाएगा और ये हाथ इस तरह से, ठीक है, इस तरह से, या ये लेके इस तरह से आपके कमर को धक्का के हिसाब से यूज करना। चलिए फटाफट